सर बच्चे को बार बार सर्दी खांसी हो रही है और वो दवाई देने के बावजूद भी वो चिड़चिड़ करता है। आइए जानते हैं सर्दी खांसी की दवाई के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं। जब बच्चे को सर्दी खांसी होती है तो अधिकतर लोग जो है बिना डॉक्टर की सलाह के बच्चे को कफ सिरप देना चालू कर देते हैं। कुछ लोग जो है हर 4-4, 6-6 घंटे में कफ सिरप देते रहते हैं किसी तरीके से बच्चे की सर्दी खांसी जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, पर ऐसा करना गलत होता है। इससे बच्चे के स्वास्थ्य पर हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं, जान जाने का भी खतरा रहता है। अधिकतर कफ सिरप में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो डेस्टोमेथाफेन है, एंटीहिस्टामिनिक है, कोडीन है। इससे बच्चे के जो है ब्रेन, फेफड़े और हार्ट पर प्रभाव पड़ता है। कॉमन जो साइड इफेक्ट होते हैं, नींद आना, सुस्ती, चक्कर, बेचैनी, सर दर्द होना, मुंह, नाक, कान, गले का सूखना, नाशिया, वॉमिटिंग, कब्ज होना, लूज मोशन होना। कुछ बच्चों में गंभीर लक्षण भी दिखते हैं। मानसिक बदलाव, कंफ्यूजन, हेलुसिनेशन, कानों में घंटी बजना, धुंधलापन दिखना, झटके आना, अनियमित या तेज हार्ट बीट, एलर्जी, चेहरे और लिप पर सूजन, पूरे बॉडी पर सूजन, सांस में तकलीफ होना, पेशाब न होना, पेशाब का रुकना और बहुत ही ज्यादा मात्रा में ओवरडोज दिया हुआ है तो बच्चे की बेहोशी जैसी हालत, जबान का लड़खड़ाना, तेज हार्ट बीट, ब्लड प्रेशर का बढ़ना, सांस रुकना और जान जाने का भी खतरा रहता है। तो ध्यान रखिए, अधिकतर सर्दी खांसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है, बिना कफ सिरप के ठीक हो जाती है। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स 6 साल के नीचे बच्चे को कफ सिरप देने के लिए मना करता है। अगर आप कफ सिरप दे रहे तो उसके इंग्रेडिएंट जरूर चेक करेगा, उम्र के हिसाब से कितनी मात्रा में देना यह भी चेक करेगा और बिना डॉक्टर की सलाह के बच्चे को कफ सिरप न दीजिएगा। थैंक यू।